الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہمارے ساتھ کچھ وہ باتیں ہیں جو ہمیں بتلائیں گی کہ ہم سے پہلے جو نیک لوگ گزر چکے ہیں جن کو ہم سلف کہتے ہیں سلف کا طریقہ کار کیا تھا, کیسے وہ لوگوں سے تعامل کرتے تھے, سلوک کرتے تھے, ان کا رویہ کیا ہوتا تھا, یہی کچھ باتیں ہمارے ساتھ ہوں گی. آخری بات جو ہمارے ساتھ تھی وہ یہ کہ انجام سے لاپرواہی, کیا مطلب, کوئی بھی کام کریں تو انجام کے بارے میں سوچنا چاہیں کہ جسے کہتے ہیں مآلات الامور, یعنی یہ کام ہم شروع کر رہے ہیں اس کا انجام کیا ہوگا, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. یہ سلف کی عادت تھی, کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے وہ انجام کے بارے میں سوچتے تھے کہ اس کا انجام کیا ہوگا. بہت ساری مثالیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم کو ملتی ہیں شریعت میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ منافقوں کے سردار عبداللہ بن ابی بن سلول, اس کو قتل کرنے کی اجازت چاہی. صحابہ نے بولا کہ اس کا شر اور فساد بڑھ گیا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اجازت دیجئے کہ ہم اسے قتل کر دیں. منافقوں کا بڑا سردار تھا اور اسے قتل بھی کیا جاتا تو شاید کوئی غلط بات نہیں تھی, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مناسبت سے جو باتیں کہی ہیں اسے ایک مرتبہ ہم سن لیتے ہیں حدیث کی شکل میں, دیکھیے کیسا ہے. قال جابر بن عبد اللہ رضی اللہ عنہما کنا فی غزاۃ, جابر بن عبد اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم ایک جنگ میں تھے, غزوے میں تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہمارے ساتھ تھے. فضرب رجل من المہاجرین رجلا من الانصار, ایک مہاجر صحابی نے انصاری صحابی کو مارا. فقال الانصاری, انصاری صحابی نے آواز لگائی, یا للانصار, اے انصار. تو پھر مہاجر نے کہا یا للمہاجرین. اب کیا ہوگا, دونوں طرف کے لوگ جمع ہو گئے, انصار بھی آ گئے, مہاجرین بھی آ گئے. فسمع ذلك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس بات کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو کہا ما بال دعوى الجاہلیہ, یہ جاہلیت کے دعوے ہیں جو تم دعویٰ کر رہے ہو, اس کا اسلام میں کوئی جگہ نہیں ہے. تو بات کہنے کی یہ ہے کہ آج بھی ایسے ہوتا نہیں, یہ ہمارے خاندان کے انہوں دکنی, انہوں نوائتی, انہوں پٹھان, انہوں سید, انہوں خان, ایسے ہوتا نہیں. تو یہ اسلام میں اس کی کوئی جگہ نہیں ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اسلام میں سب سے زیادہ عزت کسے ملتی ہے, جو متقی زیادہ. قالوا یا رسول اللہ کسع رجل من المہاجرین رجلا من الانصار, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ کیا ہے.
तो लोगों ने बताया कि अंसार के एक सहाबी ने मुहाजिर के एक सहाबी को मारा, थप्पड़ मारा, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, दाऊहा दाऊहा फइन्नहा मुंतिना, दाऊ दाऊहा फइन्नहा मुंतिना, यानी इस आदत को छोड़ दो, ये आदत सड़ी गली चीज़ है। यानी अपने अपने आदमी की ताईद करना, सपोर्ट करना, चाहे अच्छा हो या बुरा, ये आदत अच्छी नहीं। बहरहाल अपना आदमी है, जालिम है, तो उसे जुल्म से रोको, मज़लूम है तो उसका साथ दो। قال جابر وكانت الأنصار حين قدم النبي صلى الله عليه وسلم أكثر ثم كثر المهاجرون بعد। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना आए तो अंसार की तादाद ज़्यादा थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मुहाजिरीन की तादाद बढ़ती गई। فقال عبد الله بن أبي بن سلول, मुनाफिकों का जो सरदार था, उसका नाम क्या था, क्या प्यारा नाम है, तो क्या नाम है, अब्दुल्ला, अब्दुल्ला बिन उबई इब्ने सलूल, उसे मालूम हुआ कि ऐसा हुआ है कि एक मुहाजिर जो मक्के से आए हैं, अंसार जो मदीने के सहाबी, उनको थप्पड़ मारा है। तो उसने कहा, औकद फ़ालू, क्या ऐसा किया मुहाजिरीन ने, वल्लाही लइन रजअना इलल मदीनति लयुख़रिजन्नल अअज़्ज़ु मिन्हल अज़ल। तो मुनाफिकों के सरदार अब्दुल्ला बिन उबई इब्ने सलूल ने कहा कि अगर हम मदीना जाएँ तो हम में से जो बाइज्जत है वो जलील को मदीने से बाहर निकाल देगा। उसका इशारा किसकी तरफ था कि ये इज्जत वाला है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेइज्जत हैं, अलियाज़ बिल्लाह, सुभान अल्लाह। فقال عمر بن الخطاب, عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, دعنی یا رسول اللہ اضرب عنق هذا المنافق। اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ مجھے پرمیشن دیجئے, इसकी गर्दन निकाल देता हूँ, जो इस तरह की बातें कहता है मैं उसे कत्ल कर देता हूँ। قال النبي صلى الله عليه وسلم دعه دعه, उसे छोड़ दो, अवॉइड, यानी उसे क्या करो, इग्नोर करो, इग्नोर करो। لا يتحدث الناس أن محمدا يقتل أصحابه, لا يتح, अल्लाह आपको जजाए खैर दे, बारिश में भिगवा दे हमेशा। इसे बोलते हैं इल्म से मोहब्बत, माशाल्लाह। तो वैसे लोग बिकर आए थे पहले भी, तो कहते हैं उन्होंने क्या कहा कि दाहु ला यतहद्दथन्नास अन्न मुहम्मदन यक्तुल अस्हाबा, लोग कहने लगेंगे कि मोहम्मद अपने ही लोगों को कत्ल करते हैं। तो ये क्या है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ्यूचर यानी बाद में जो होने वाला है उस पर गौर किया। जैसे हम लोग हैं, क्या भी करे बाद में क्या होता सोचते नहीं, अच्छा ये लेना कि ले लो, महीने के आखिर में पैसे ख़त्म हो जाते, सो मालूम नहीं, हाँ इधर के में गए, यल में गए, यम में गए, क्या आया वो ले लो, लेकिन बाद में पॉकेट क्या हो जाती है, खाली हो जाती है। जितनी चादर उतने पैर, जितनी चादर उतने पैर, देख लेना कि हमारी ताकत है नहीं, कौन की जला ले, बोलो तो हमें भी जला ले दो, हाँ तो कोई पहनेगा उसे है शायद, हमारे पास नहीं है, हम जितनी ताकत हमारे पास है हम क्या करेंगे, उतना ही पहनेंगे, उतना ही ये करेंगे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, दाहू, अरे उसे छोड़ दो, लोग कहेंगे। यहाँ एक बात आप नोट करेंगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि लोग कहेंगे कि मोहम्मद अपने साथियों को कत्ल करते हैं, असहाब, लेकिन अब्दुल्लाह बिन उबै सलूल मुनाफिक था, क्या था, मुनाफिक, मुनाफिक था। उसके बावजूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बोल रहे हैं, उसे अपना साथी, अपना साथी बोल रहे हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि असहाब का इतलाक कभी मुनाफिक पर भी होता है, लेकिन सही सहाबा वो हैं जिन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईमान की हालत में देखा, ईमान की हालत में इंतकाल किए, वो लोग सहाबा हैं। ठीक है, इस पूरे सबक से क्या हमारे समझ में आता है, अलमुनाफिकून फिल मदीना कानू युज़हिरून अलइस्लाम व युबतिनून अलकुफ्र। पहली बात तो ये समझ में आती है कि सलफ़ का तरीक़ा है कि आप जो भी करें बात का सोच कर करें, बाद में ये क्या होगा उस पर आपकी नज़र होना चाहिए, अंधा धुन जो भी आया आप कर दें,
इसका सलफ की आदत नहीं। मदीने के जो मुनाफिकीन थे वो इस्लाम जाहिर करते थे, कुफ्र को छुपाते थे, जैसे अब्दुल्लाह बिन उबै बिन सलूल। अल-हिक्मा मिन अदम क़त्ल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिल-मुनाफिकीन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिकीन को कत्ल करने से क्यों रोका? अन्नहु खशिया यक़ा बिसबब ज़ालिक तन्फीरन लिकथीर मिनन्नास अनि दुखूल फिल इस्लाम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ही लोगों को कत्ल करेंगे तो क्या होगा? बहुत सारे लोग इस्लाम से क्या कर देंगे? पीछे हट जाएंगे। अच्छा, उसके बाद हिल्मुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सब्रहु अला बादिल मफासी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुर्दबारी। हिल्म के माने बुर्दबारी, बुर्दबारी बोले तो सामने एक दुबला पतला आदमी आपको बुरा भला कहता है, आप एक थप्पड़ उसे मार सकते हैं, फिर भी आप क्या करते हैं? सब्र कर लेते। इसे बोलते हैं हिल्म। ताकत रखने के बावजूद आप उसे क्या करें? इग्नोर कर दें। नहीं, हमको ताकत नहीं। अच्छा, जान दे, मैं तुझे माफ़ कराया। तो या जो माफ़ कर रहे हैं, क्यों माफ़ कर रहे हैं? आपके पास डर को, आपके पास ताकत नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अतराफ वो ज़माने में सहाबा थे। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की नंगी तलवार लटकती थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिर्फ एक इशारा काफ़ी था कि अब्दुल्लाह बिन उबै सलूल का सर निकल जाता था। बिअन युकाल इन्ना मुहम्मदन यक्तुलु अस्हाबा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये नहीं चाहते थे कि इससे बड़ा फितना रोनुमा होगा, अगर इसको कत्ल कर देंगे इससे बड़ा फितना रोनुमा होगा, इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कत्ल नहीं किया। वल मफसदतुल अअज़म हियल खौफ मिन तनफीर الناس عن الدين, इससे बड़ा फितना क्या है? लोग दीन से दूर हो जाएंगे। बोला अरे मोहम्मद अपने ही लोगों को कत्ल करते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ला यजूज अल इक़दाम अला फ़िअल शैइन इल्ला बाद النظر في عواقبه ونتائجه, कोई भी काम आप करें पहले उसके बारे में सोच लें कि ये काम अगर करेंगे तो इसका फायदा कितना है, नुकसान कितना है, उसके बाद उसके बारे में आप आगे बढ़ा। आंख बंद करके किसी भी काम में अल्लाहु अकबर नारा मार के कूद ना जाए, पहले आप सोचें कि काम हम करने जा रहे हैं इस्लाम से उसको कितना फ़ायदा होगा, कितना नुकसान होगा। तो यही बात यहाँ थी कि जिसमें बताया गया कि सलफ़ का तरीक़ा यह है कि ये अंजाम से बेपरवाह होकर कोई काम नहीं करते हैं, सारे काम अंजाम के इसमें ही करते हैं। उसके बाद 35वीं बात हमारे पास है ग्रोह बंदी। क्या ग्रोह बंदी कहते हैं? ग्रुपिज्म, ग्रुपिज्म आज लोग बहुत बना ले वहीं, उन्हें उन्हें बनाता ग्रुप, फिर उसे नाम अलग, अच्छा नाम रखता, यानी जहर को हलवा बोलता है। कैसा होगा? तो जो जमात बन रही है फितना फसाद के लिए बन रही है, शरो फसाद के लिए बन रही है, लोगों को दुख देने, लोगों को नीचा दिखाने के लिए बन रही है, लेकिन नाम रखा जो बड़ा अजीब नाम रखते हैं। अत्तहज्जुब, ग्रोह ग्रोह बंदी, जत्थेबंदी, और इसी तरह वल इज्तिमा सिर्रन दून अन्नास, सीक्रेट सीक्रेट लोग मिलना, ये घर के ऊपर वो घर के ऊपर अलग अलग, ये सब इस्लाम में जायज़ नहीं। इसे क्या बोलते हैं? हज़बियत, हज़बियत जायज़ नहीं। तहज़्ज़ुब, अलग अलग पार्टियां बनाना और मुसलमानों के ख़िलाफ़ प्लानिंग करना, या दूसरों के ख़िलाफ़ जिनसे हमको कोई नुकसान नहीं है उनके ख़िलाफ़ प्लानिंग करना, यह हमारे इस्लाम में जायज़ नहीं। इज़ा रुइया मन यश्तमिउ फिल मस्जिद मिन दून अन्नास फअलम अन्नहुम अला ज़लाला, बाज़ सलफ़ कहते हैं जब तुम देखो कि कुछ लोग आम लोगों से कट कर मस्जिद में किसी किनारे में खुफिया तौर पर जमा हो रहे हैं तो जान लो कि वो गुमराह हैं। मस्जिद में एक कॉमन जगह होती जहां लोग बैठते दर्स देते, ये सारे लोगों से अलग थलग ज़रा कोने में बैठ को खुसर पुसर कर लेते नहीं, तो वैसे लोगों से क्या करना, ज़रा होशियार रहना। वो लोग क्या कर रहे हैं? एक अलग ग्रुपिज़्म बना रहे हैं, जत्थाबंदी कर रहे हैं। तो सलफ़ की आदत नहीं है, वो लोग खुलकर बोलते थे।
आपसे मुझे इख्तलाफ है, मैं खुलकर बोलूँगा यूनिस में, आप ऐसा कीजिए। आपको मुझसे इख्तलाफ है, आप मुझे खुलकर बोलिए, शेख आपके अंदर ये आयब है, आप इसे सीधा कर लीजिए। सही बात है। तो इसीलिए कहते हैं बात सलफ़ से मनकूल है कि जब तुम देखो कि कुछ लोग आम लोगों से कट कर मस्जिद में खुफिया तौर पर जमा होते हैं तो जान लो कि वो गुमराह हैं। उसके बाद और एक चीज़ आती, तो आज क्या है मालूम, हमने अच्छा मालूम ये चीज़ रांग होले को है, लेकिन फिर भी हमें खामोश है। बड़े बड़े शेखा खामोश हैं, क्या भी नहीं बोलते, कहीं को बोले तो सामने वाला नाराज़ हो जाएगा। अच्छा मालूम ये जुल्म है, एक आदमी पर जुल्म हो रहा है, जुल्म करने वाले मारूफ हैं, लेकिन इतने अल्लाह वाले भी क्या नहीं कर रहे, मुंह खोल को बोल नहीं रहे कि गलत है, कई को इनकी कश्ती डूब जाती। अच्छा ये उम्र में कई को रिस लेना, मैं छोड़ जान देना, क्या होता वो हो को जा लेन दे, ऐसा बोलते हैं। देखिए लैसा मिन मनहज सलफ अस्सुकूत अन नसीहति लिल्लाह व लिरसूलिह व लिकिताबिह व लिअइमतिल मुस्लिमीन व आम्मतिहिम। ये सलफ का तरीका नहीं है कि अल्लाह, उसके रसूल, उसकी किताब, मुसलमानों के इमामों और आम मुसलमानों की भलाई चाहने में खामोशी इख्तियार करे। कोई अल्लाह की किताब की बेहुरमती करता है तो आप ज़बान खोल कर बोलें कि ये चीज़ गलत है। कोई रसूल की सुन्नतों का मजाक उड़ाता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कहें कि ये चीज़ गलत है। कोई इमामों का मजाक उड़ाता है तो आप क्या कहें, ये चीज़ गलत है। जैसे मैं सुबह एक देख रहा था, एक साहब एक इमाम साहब के पास आए, बोले आके बोले मेरा बेटा जॉब में जाने वाला है, आप दुआ कीजिए वो अच्छा जॉब में इंटरव्यू में पास हो जाए। तो इमाम साहब ने दुआ किया, या अल्लाह इनका बेटा जॉब में जा रहा है, इसे नौकरी मिल जाए लेकिन तनख्वाह उतनी ही रहे जितनी मेरी है। तो साहब को गुस्सा आ गया, बोला कि क्या बोले आप, बोला दुआ दिया भाई, दुआ इतना दिया नहीं, तुम्हारी तनख्वाह में कैसा मेरा बेटा ज़िंदगी गुजारेगा, वैसा गुजारेगा जैसे मैं गुजार लूँ, वैसा गुजारेगा जैसे मैं गुजार लेता हूँ। तो आजकल लोग क्या करते हैं, करोड़ों 5 करोड़ की मस्जिद बनाएंगे और इमाम को जब तनख्वाह देने आएंगे तो 10,000, 12,000, 15,000 कैसे होगा। अल्लाह ही नहीं कहेगा कि तुम 5 करोड़ की मस्जिद क्यों नहीं बनाए, अल्लाह ये कहता है कि आप 50 लाख की मस्जिद बनाइए, लेकिन जो लोग वहाँ खुद्दाम हैं उनकी तौखीर कीजिए, उनकी इज्जत कीजिए, उनको पेट भर मुआवजा दीजिए। देखिए ये खैर खाही है इमामों से, वली व आम्मतिहिम, और आम मुसलमानों के लिए भी आप खैर खाह रहें। आम मुसलमान जो कॉमन पब्लिक हैं उसके वास्ते भी आप क्या करना, अच्छा सोचना, अच्छा सोचना कि सारे मुसलमान खुश रहें, सारे मुसलमान अच्छा जिएं, सारे मुसलमान पेट भर खाएं, सेहतमंद हों, दुनिया में भी नेक रहें और आखिरत में उनको जन्नत मिले, सारे मुसलमानों से आप रखें, यही ये है। लेकिन ये नहीं है कि सलफ़ का ये तरीक़ा नहीं है कि ये लोग खैर खाही ना चाहते हों, यानी सब लोग ये हो जाए मैं अकेला अच्छा रहूँ, ऐसा क्या, ऐसा नहीं हो सकता। ये देखिए लैसा मिन मनहज सलफ, सलफ का ये तरीक़ा भी नहीं है। तलबुश्शोहरा, तलबुश्शोहरा यानी शोहरत चाहना, सारे लोगों में मैं ज़रा क्या दिखना, तौसीफ, ज़र्रा मैं अलग ईश दिखना, आइकॉनिक, सारे लोग मेरी तौखीर करना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत मुबारक नहीं थी। तो यहाँ तक के सहाबा इकराम फरमाते हैं कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से मदीना पहुँचे तो सहाबा इकराम फ़र्क नहीं कर पा रहे थे, जान नहीं पा रहे थे कि अबू बकर कौन है, उमर, अल्लाह के नबी कौन है, अबू बकर कौन है, अल्लाह के नबी कौन हैं। वहाँ कोई ख़ास आओ भगत नहीं थी, ख़ास कपड़े नहीं थे, ड्रेस कोड नहीं था और भारी भरकम जसामत नहीं थी जिसके ज़रिए से जाना जाए, बस सादगी थी मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो शोहरत तलबी और लोगों में ऊंचा मुकाम पाने की चाहत, ये सलफ का तरीक़ा नहीं। लोगों में मुझे सम स्पेशल, लोग मेरी इज्जत करें। इसलिए فَإِنَّ حُبَّ الظُّهُورِ يَقْسِمُ الظُّهُورِ، इसलिए कि
शोहरत की चाहत कमर तोड़ देती है। फेमस होना है तो क्या करना, आजकल फेमस होना आसान है। हाँ, आजकल फेमस होने के लिए लोग क्या क्या करते हैं, मानो जाते जाते रोड पर कूद डालता है, पटरा पर कूद डालता है, हाँ फेमस होने के वास्ते सेल्फी लेके क्या क्या करते हैं लोग। बंदर, इंसान बंदर बन गया है, उसके माइंड में बस ये है कि मैं फेमस हो जाऊँ, कैसे भी फेमस हो, जाते जाते कपड़े पूरे निकाल देगा, फेमस हो जाऊँ। तो अजीब फेमस होने की दीवानगी है। तो फेमस होने के लिए भी मेहनत करनी पड़ती है, नहीं फेमस होने के लिए भी मेहनत का। अब मैं कुछ दिन पहले एक यूट्यूबर को देखा अमेरिका में, क्या किया मालूम, अपनी फ्लाइट में, उसकी छोटी सी फ्लाइट थी, फ्लाइट ले जाके पहाड़ों में फ्लाइट रनिंग में रख के फ्लाइट से बाहर आके वो खुद कूदया और फ्लाइट को ऐसे छोड़ दिया, फ्लाइट उड़ ले को फ्लाइट भी गिर गई, सिर्फ किसके लिए, अपने सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए। तो एक फ्लाइट की कीमत कितनी होगी, एक तो ये उसने अपनी जान खतरे में डाला, दूसरा वो फ्लाइट जहाँ गिरेगी उनकी जान खतरे में गई, बाद में उसे जेल की सजा, वो बात अलग है। लेकिन ये सब कौन है, शोहरत हासिल करने के, शोहरत हासिल करने के लिए। वैसे ही आज इल्म के मैदान में भी क्या, तो भी एक दुनिया में नहीं सो फतवा लाएंगे, लाखों लोगों में फैलाएंगे, अच्छा ये फतवा शेख साहब बोले कि शेख साहब मशहूर है, अरे लोग जिसे जानते हैं वो बोलो ना, ऐसी चीज़ जिसका वजूद ही नहीं आया, जो वाकई नहीं हुई, उस चीज़ के फतवे क्यों लाते हो। अच्छा, वइदा तसव्वद अलहदथ फातहु खैरुन कसीर, देखिए क्या बोले, और जो शख्स कम उम्री में सरदार बन बैठता है वो बहुत सी खैर से महरूम हो जाता है। बड़ा कब बनना आदमी, ज़रा बाला सफ़ेद होए बाद, ज़रा ज़िंदगी का रुखा सुखा देख डाले बाद बड़ा बना, तो वो तजुर्बा उसे रहता, बचपन में जो उसे सब रास आ गया बन गया, तो बहुत सारे तजारीब उसे छूट जाते हैं। उसने तंग दस्ती का मज़ा नहीं देखा, गरीबों का दुख नहीं देखा, बीमारों की मजबूरी और बेकसी नहीं देखी, उन्हें क्या हो गया, बड़ा हो गया। बाबा बड़े थे, बाबा कमा को रखे दौलत, वो क्या हो, इन्हें बड़ा होगा। वइदा तसव्वद अलहदथ फातहु खैरुन कतीर, जो शख्स कम उम्री में सरदार बन बैठता है वो बहुत सी खैर से महरूम हो जाता है, बहुत सारी भलाइयाँ उसे नहीं मिलती हैं। तो यहाँ तक रखेंगे हम, तो इंशाअल्लाह कल इसको पूरा कर लेते हैं। कल हमारे पास है सलफ़ का ये भी तरीक़ा नहीं है कि आखिरत के बजाय दुनिया पाने की कोशिश करे, आखिरत को इग्नोर कर दे, आखिरत से गाफिल हो जाए, बस दुनिया तलबी में लगे रहे। तो इंशाअल्लाह इसके बारे में कुछ तफसील कल के दर्स में हम सुनते हैं। अल्लाह ताला मुझे और आपको इल्म अता फरमाए और उलमा के साथ रहने, उनसे इल्म सीखने की अल्लाह ताला मुझे और आपको तौफीक दे। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।